आज मैं आपको कफ यानी कास, खांसी के साइन सिम्टम्स, उसके लक्षण, उसके कॉजेज और उसके आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी दूंगी। तो मैं डॉक्टर सुनीता आपका लिव हेल्दी चैनल में स्वागत करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए जानते हैं कफ क्या होता है। कफ श्वसन संस्थान में किसी भी कारण से इरिटेशन होने के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है। इरिटेशन के कारण बैक्टीरियल इन्फेक्शन, एलर्जेंस, स्मोक, केमिकल्स, डस्ट एवं तीव्र भी हो सकते हैं। इन सभी कारणों से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की म्यूकस मेम्ब्रेन में इन्फ्लेमेशन होने पर वहां पर मुख्य सिक्रेशन बंद हो जाने से शुष्कता आ जाती है, जिसे हम कास कहते हैं, एवं गले में इरिटेशन का भी आभास होने लगता है। इसके पश्चात भी म्यूकस ग्लैंड की क्रियाशीलता बढ़ने से म्यूकोइड स्राव बढ़ने लगता है, जिसे हम प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। इससे कफ की उत्पत्ति होती है। कफ दो प्रकार का होता है, ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ को शुष्क कफ बोलते हैं। कास के साथ में बलगम निकलने को प्रोडक्टिव कफ बोलते हैं। तो चलिए अब हम इसके लक्षणों के बारे में जानते हैं। चेस्ट पेन, रोगी के खांसते खांसते चेस्ट में पेन होने लगता है। कोस्टल पेन यानी कि उसके पार्श्व में भी पेन होने लगता है। होर्सनेस ऑफ वॉइस, उसकी आवाज जो है वो बदल जाती है। ड्राई कफ, कभी कभी सूखा कफ निकलता है और कभी कभी गीला कफ निकलता है। पॉलीडाप्सिया यानी कि रोगी को तृष्णा, प्यास का अनुभव होता है, बार बार रोगी पानी पीता है। कॉन्टिन्यूस बाउट्स ऑफ कफ यानी कि कास का निरंतर वेग पेन के साथ होता है। ठीक है। उसके बाद पेन इन रिब्स, पसलियों में रोगी को पीड़ा का अनुभव होता है। पेन इन थ्रोट्स एंड चेस्ट, रोगी को गले में और चेस्ट में पेन का भी अनुभव होता है। नोजिया एंड वॉमिटिंग, रोगी को उल्टी होने जैसा महसूस होता है। सिक्रेशन ऑफ द एक्सेसिव स्टिकी म्यूकस यानी कि गाढ़ा कफ या अधिक मात्रा में कफ का निकलना। तो चलिए अब हम इसके कारणों के बारे में जानते हैं। नंबर 1, इन्फेक्शन। गले में इन्फेक्शन के कारण भी कास उत्पन्न हो सकती है। स्मोकिंग यानी कि जो लोग सिगरेट बीड़ी ज़्यादा पीते हैं उनको भी यह रोग हो सकता है। ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे डिजीज के कारण भी यह रोग होता है। ऑक्यूपेशनल डिजीज, कई लोग कोई फैक्ट्रियों में काम करते हैं, कोई किसी कंपनी में काम करता है, वहाँ पर कोई ऐसी पार्टिकल्स या केमिकल्स के होने के कारण भी यह रोग उत्पन्न होता है। कार्डियक डिजीज के कारण भी कास उत्पन्न होती है। साइनोसाइटिस और डायफ्रेगमेटिक डिजीज के कारण भी कफ होता है। उसके बाद पोस्ट नजल डिस्चार्ज, अस्थमा, इन सब रोगों के कारण भी कफ हो सकता है। उष्ण, तीक्ष्ण, अम्लसारीय पदार्थों का अति सेवन करने से भी यह रोग होता है। मलमूत्र को रोकने के कारण या अति शीतल जलपान के कारण भी कफ हो सकता है। तो चलिए अब हम इसके बचाव के उपायों के बारे में जानते हैं। नंबर 1, किसी को ज़्यादा ठंडा जल नहीं पीना चाहिए। उष्ण, तीक्ष्ण, क्षारीय, अम्ल आदि पदार्थों का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। मलमूत्र को धारण नहीं करना चाहिए और अधिक मात्रा में व्यायाम नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ हमें बीड़ी, सिगरेट आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। तो चलिए अब हम इसके आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के बारे में जानते हैं। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट में सबसे पहले योगाभ्यास में प्राणायाम करना चाहिए। प्राणायाम के अंतर्गत अनुलोम विलोम प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम करना चाहिए। अब हम इसकी आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में जानते हैं। सीतोपलादी चूर्ण 50 ग्राम, टंकण बसम 10 ग्राम और गोदंती बसम 5 ग्राम, अबरक बसम 5 ग्राम, इन सभी को औषधियों को मिलाकर 60 पुड़ियाँ बनाएं और प्रातः समय आधा घंटा खाने से पहले जल से या गुनगुने जल से या फिर शहद से लें। लक्ष्मी विलास रस 1-1 गोली सुबह शाम गुनगुने जल के साथ सेवन करें। त्रिभुवन कीर्ति रस 1-1 गोली सुबह शाम खाने के बाद गुनगुने जल से सेवन करें। लवंगादी वट्टी प्रातः सायं दोनों टाइम या 3 टाइम, ज़्यादा कफ होने पर आप 3 टाइम भी सेवन कर सकते हैं। अब हम इसके बलगम के साथ जो कफ होता है उसकी ट्रीटमेंट के बारे में जानते हैं। कफ कुठार रस 250 mg, टंकण बसम 250 mg, तालीसादी चूर्ण 3 ग्राम, इन सबको मिलाकर इसकी 2 मात्रा बनाएं और प्रातः सायं
शहद से इसकी ये मात्रा लें। 10 मूला अधिकवात को 30 ml की मात्रा में प्रातः सायं सेवन करना चाहिए और चित्रकादि हरित की ले को दूध से 15 ग्राम की मात्रा 2 बार सेवन करनी चाहिए। मिर्च आदि वट्टी को 2-2 गोली तीनों टाइम चूसने से भी बलगम के साथ आने वाले कफ से राहत मिलती है। आयुर्वेदिक उपचार के साथ साथ रोगी को कुछ परहेज भी करने चाहिए, जैसे कि फास्ट फूड का परहेज करना चाहिए, शीतल जल का प्रयोग नहीं करना चाहिए, उसको कोई भी खाने की चीज़ जो बाहर से बनी हुई हो उसको नहीं खाना चाहिए, उसे बीड़ी सिगरेट आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।